हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे डिजिटल चार्जिंग केबल, जिसको आप अमेजोन से भी बाय कर सकते हो। रिक्वेस्ट करूँगा जिन दोस्तों ने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। पैकेट में ये मिलती है चार्जिंग केबल, और इसको हमने बाय किया है अली एक्सप्रेस से। ये इसकी ब्रांडिंग की हुई है। ये टाइप सी में भी मिलती है और आप लाइटनिंग केबल ले सकते हो इसमें। और यहाँ पे इसकी डिस्प्ले लगी हुई है छोटी सी, और इसको टेस्ट करके देखते हैं ये कैसे वर्क करती है। जिसका केबल स्ट्रिपर है इसके साथ दिया हुआ है इन्होंने। और ये हमने दो चार्जर लिए हैं दोस्तों। एक है 67 वॉट का रेडमी का, ये फास्ट चार्जर है ये भी। और ये है दोस्तों रेडमी का 2 एम्पियर का चार्जर, जो नॉर्मली सभी मोबाइल को लगता है ये। और दोनों मोबाइल को हम लगा के देखेंगे ये कैसे वर्क करता है। और सबसे पहले हम अपने ओरिजिनल चार्जर के साथ जो इसकी ओरिजिनल लीड है उसकी देखेंगे, उसकी चार्जिंग कैसे ये हमें शो करता है। और ये इस पे 67 वॉट मैक्सिमम चार्ज लिखा हुआ आ चुका है इस पे। और ये क्विक चार्ज कर रहा है, ये हाई स्पीड चार्जिंग बता रहा है ये। और इसी के साथ हम अपनी केबल अटैच करके देखेंगे। और ये इस पे आप देख सकते हो उसकी डिस्प्ले ग्लो हो चुकी है। 0.0 वॉट आ गया है इस पे। 7A लिखा हुआ है इस पे। देखते हैं क्या वर्क करता है इस पे, ये हाई स्पीड करता है या नहीं करता है। क्विक चार्ज तो लिखा हुआ आ गया दोस्तों, लेकिन इसने टर्बो चार्ज इसमें स्टार्ट नहीं हुआ, जैसे कि इसमें 67 वॉट बता रहा था हमें। ये 14 वॉट 13 PD चार्जर लिखा हुआ आ रहा है साथ में। अब इसी केबल को हम दोस्तों नॉर्मल चार्जर के साथ लगा के देखते हैं उसमें क्या ये दिखाता है हमें। जो हमारा 2 एम्पियर का चार्जर है ये। और इसको भी हमने अटैच कर दिया है अपने मोबाइल के साथ। और इस पे दोस्तों 7.7 वॉट 9.5 वॉट 9.3 वॉट ये दोस्तों चार्जिंग तो करती है, लेकिन ये उतनी चार्जिंग नहीं करती जितनी कि आपकी ओरिजिनल चार्जिंग होती है। इस पे PD चार्जर तो लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन ये फास्ट चार्ज नहीं करती। चार्जर से थोड़ा सा डिफरेंस आता है इसमें, लेकिन ये फास्ट चार्जर नहीं करती जितनी आपके मोबाइल के साथ कंपैटिबल केबल जो आती है वो चार्ज करती है। आप नॉर्मली यूज़ करने के लिए इसको ले सकते हो।
इसकी बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है। ये थी हमारी छोटी सी वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।